हाय एवरीवन, वेलकम टू योर चैनल ट्रेडिंग लेजेंड्स। आपका आपके चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड, सबसे पहले आई एम रियली थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू कि आपने पिछली जो हमारी सीरीज थी प्राइस एक्शन के ऊपर, उसको खूब सारा प्यार दिया। उससे हमें काफ़ी मोटिवेशन मिली है। तो अगर किसी रीज़न की वजह से आप उस वीडियो को पूरी नहीं देख पाए तो प्लीज़ लाइब्रेरी में, चैनल में हमारे वीडियो पड़ी हुई है, प्लीज एक बार देख लीजिए। प्राइस एक्शन के ऊपर हमने काफी इंपॉर्टेंट वीडियो बनाया है। तो फ्रेंड, आज हम एक इंपॉर्टेंट वीडियो बना रहे हैं एक ऐसी कैंडल स्टिक के ऊपर जो एक बिगिनर का कॉन्फिडेंस बढ़ाएगा और जो नॉर्मल कैंडल स्टिक्स में नॉइज आती है उसको रिड्यूस भी कर सकेगा। तो फ्रेंड, आइए शुरू करते हैं आज की सीरीज। सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर करना, और अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज शेयर द चैनल लिंक विद योर नियर डियर फ्रेंड्स ताकि हमें इससे मोटिवेशन मिले। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। आइए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो आज जिसकी हम बात कर रहे हैं उसका नाम है हाइकनिशी कैंडल। काफी लोग इस बारे में जानते हैं या सुना हुआ है, बट यूज कैसे करना है इसका आज हम प्रॉपर तरीका सीखेंगे। और ये वीडियो छोटे वीडियो रहेगा, स्मॉल टाइम में इसके डिफरेंट पार्ट्स होंगे। तो आज फर्स्ट पार्ट है। अब सबसे पहले फ्रेंड, हाइकनिशी कैंडल क्या होता है इसे ढंग से समझते हैं। व्हाट इज हाइकनिशी कैंडल? ठीक है, लेट्स अंडरस्टैंड। सबसे पहले हाइकनिशी कैंडल, इट्स अ जापानीज कैंडल। हाइकनिशी कैंडल, जापानीज फॉर एवरेज बार, is a type of price chart used in technologies to smooth out market noise। मार्केट की नॉइज को रिड्यूस करने के लिए, स्मूथ करने के लिए इस कैंडल को ट्रेडर्स यूज करते हैं एंड मेक इट इजियर टू आइडेंटिफाई एंड फॉलो मार्केट ट्रेंड्स। इससे इजीली हमें ट्रेंड फॉलो होता है, आइडेंटिफाई होता है, और हम मार्केट के ट्रेंड को फॉलो करते हैं। तो द हाइकनिशी कैंडल इज अ टाइप ऑफ प्राइस चार्ट यूज इन टेक्निक्स टू स्मूथ आउट मार्केट नॉइज एंड मेक इट इजियर टू आइडेंटिफाई द मार्केट ट्रेंड एंड फॉलो द मार्केट ट्रेंड। Uses average price data from current and previous period. Number one, unlike traditional candlesticks showing raw open high low close data, filter out minus price fluctuation and makes trend identification clear and easier। ये कुछ इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिसके बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं। ठीक है, हिस्टोरिकल ओरिजिन, ये आई कहां से? मोनिसा होमा, द फादर ऑफ टेक्लेंसिस, जिन्होंने कैंडलस्टिक्स पैटर्न का इन्वेंट किया था, जापानीज राइस ट्रेडर, उन्होंने ही एक सेम हाइकनिशी कैंडल का इन्वेंट किया। क्रिएटेड बाय हाइकनिशी एंड द स्टैंडर्ड कैंडलस्टिक चार्ट। तो ये इट दे ही क्रिएटेड बोथ हाइकनिशी और जो स्टैंडर्ड कैंडलस्टिक चार्ट है वो उन्होंने क्रिएट की थी। कैरेक्टरिस्टिक्स, सबसे पहला स्मूथ अपीयरेंस। अभी हम चार्ट पे चलेंगे बट उससे पहले हम यहां समझ रहे हैं स्मूथ अपीयरेंस। एवरेजिंग प्रोसेस फिल्टर आउट माइनस प्लस फ्लक्चुएशन, जो बार बार प्राइस की फ्लक्चुएशन होती है ये उसको रिड्यूस करेगा। ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन, कैंडल्स कलर्ड ग्रीन व्हेन अप ट्रेंड और रेड व्हेन डाउन ट्रेंड। तो अप ट्रेंड के केस में ग्रीन बनेगी, डाउन ट्रेंड के केस में रेड बनेगी। ट्रेंड स्ट्रेंथ, शैडोज, विक्स इंडिकेट ट्रेंड स्ट्रेंथ। तो फ्रेंड, अगर बॉडी बड़ी है तो ट्रेंड में आपको स्ट्रेंथ दिखेगी। इसको यूज कैसे करना हम सीखेंगे, अभी आप प्रैक्टिस से समझिए। सेकंड प्रैक्टिस, नॉट रियल टाइम प्राइस। सिंस इट यूजेस एवरेज डाटा तो इसको थोड़ा डिले देती है। इट्स अ बेसिकली लैगिंग इंडिकेटर आप कह लीजिए, क्योंकि ये प्रीवियस कैंडल का हाई, ओपन, लो, क्लोज, उसका एक एवरेज होता है। लैगिंग इंडिकेटर, एवरेज प्राइस पास डाटा, सो रेट स्लाइटली बिहाइंड रियल टाइम मूवमेंट। तो जो नॉर्मल कैंडलस्टिक्स में रियल टाइम में जो मूवमेंट प्राइस आ रही होती है, जब कैंडल की फॉर्मेशन हो रही होती है, ये उससे थोड़ा डिले देता है क्योंकि ये एवरेज है, पास डाटा का, प्रीवियस कैंडल का एवरेज है। मार्केट नॉइज फिल्टर रिड्यूसेस फॉल्स सिग्नल्स एंड इमोशनल ट्रेडिंग। तो सबसे पहले ये जो फॉल्स सिग्नल्स हैं उसको रिड्यूस करेगा और आपकी इमोशनल ट्रेडिंग को भी रिड्यूस करेगा। अब इसका फॉर्मूला कैसे है समझते हैं। ओपन प्लस हाई प्लस लो प्लस क्लोज, करंट पीरियड का जो भी करंट पीरियड के अंदर बनी है उसको डिवाइड बाय 4 करता है। तो क्लोजिंग फिगर कहां से आती है? जो ओपनिंग हुई है करंट कैंडल की, हाई बना है, लो बना है, और जो क्लोजिंग आने वाली है उन चारों को प्लस करके डिवाइड बाय 4 करके ही क्लोजिंग देगा। ओपनिंग कहां से होगी? ओपन ऑफ प्रीवियस बार प्लस क्लोज ऑफ प्रीवियस बार। तो फ्रेंड, डिवाइड बाय 2, प्रीवियस कैंडल का ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों को लेकर डिवाइड बाय 2 ये करता है मतलब एवरेज। तो पिछली कैंडल का एवरेज कैंडल,
हाई मैक्सिमम करंट पीरियड, हाई ओपन और क्लोज, एंड लो मिनिमम करंट पीरियड, लो ओपन और क्लोज। ठीक है। हाउ टू इंटरप्रेट सिग्नल्स। सबसे पहले स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड, सीरीज ऑफ ग्रीन कैंडल्स विद नो लोअर शैडो। अगर ग्रीन कैंडल्स की सीरीज चल रही है और शैडो नीचे, लोअर शैडो नहीं है, विक नहीं है, तो ये स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड का साइन देगा। स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड, सीरीज ऑफ रेड कैंडल्स विद नो अपर शैडो। अगर रेड कैंडल आ रही है और ऊपर अपर शैडो नहीं है, तो ये स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड का साइन देगा। ट्रेंड पॉज और रिवर्सल, स्मॉल बॉडीज एंड लॉन्ग शैडोज, डोजी लाइक पैटर्न। अगर ट्रेंड पॉज ले रहा है या रिवर्सल ले रहा है, तो जो बॉडीज है वो छोटी और स्मॉल बॉडीज एंड लॉन्ग शैडोज, तो बॉडी छोटी होगी और शैडो बड़ी होगी। हाउ ट्रेडर्स यूज हाइकनिशी, राइडिंग ट्रेंड्स, स्टे इन ट्रेड एज लॉन्ग कैंडल स्टे सेम कलर। जब तक कैंडल कलर सेम है कंटिन्यू करना है। स्पॉटिंग रिवर्सल, कलर चेंजेस और शैडो अपीयरेंस सिग्नल रिवर्सल। कलर चेंज होएगा और शैडो अपीयर हो जाएगी, मतलब रिवर्सल आने वाला है। तो पहले हम थ्योरेटिकल पढ़ रहे हैं, फिर हम चार्ट पे चलेंगे। रिवर्सल कैसे स्पॉट करेगा, कलर चेंज हो गया कैंडल का और जो शैडो है वो अपीयर होनी शुरू हो जाएगी कैंडल में। इमोशनल कंट्रोल, फिल्टर नॉइज रिड्यूसेस इमोशनल कंट्रोलिंग। तो ये जो नॉइस को फिल्टर करता है और जो इमोशनल कंट्रोलिंग को रिड्यूस करता है। कंबाइंड एनालिसिस, यू कैन यूज मूविंग एवरेज, आरएसआई, बोलिंजर बैंड टू ट्रेड विद हाइकनिशी। ठीक है। कॉमन ट्रेडिंग एप्लीकेशन, सबसे पहले ट्रेंड फॉलोइंग, इट आइडेंटिफाई एंड राइड मार्केट ट्रेंड विद कॉन्फिडेंस। नंबर सेकंड, सिग्नल कंफर्मेशन, इट कंफर्म सिग्नल फ्रॉम अदर टेक्निकल इंडिकेटर्स। तो आप साथ में जो भी टेक्निकल इंडिकेटर्स यूज कर रहे हैं चार्ट पे, उसके साथ ही आपको सिग्नल कंफर्म करेगा। एंट्री एंड एग्जिट, डिटरमाइन ऑप्टिमम टाइमिंग फॉर ट्रेड्स। तो जो भी आपकी एंट्री है और एग्जिट है, ये आपको उसका सिग्नल देगा, कब एंट्री करनी है, कब एग्जिट करना है ट्रेड से, पहले वाले ट्रेड से कब एंटर एग्जिट करना है। एडवांटेज और लिमिटेशन, वेरी इंपॉर्टेंट। क्लीनर विजुअल सिग्नल, ये पहला एडवांटेज, जो सिग्नल्स हैं वो क्लियर दिखेंगे। फ्यूअर फॉल्स सिग्नल्स, जो फॉल्स सिग्नल्स हैं उसको रिड्यूस करेगा। एंड बेटर ट्रेंड क्लैरिटी, जो ट्रेंड है उसकी क्लैरिटी आपको बेटर देगा। बट हर चीज के पीछे एक एडवांटेज और डिसएडवांटेज हमेशा होता है। नंबर वन लिमिटेशन, लैगिंग इंडिकेटर, क्योंकि नॉर्मल कैंडलस्टिक्स आपको करंट प्राइस का रिएक्शन दिखाएगी, ये एवरेज डाटा यूज करता है तो थोड़ा डिले करता है फॉर्म होने में। डिलेड रियल टाइम प्राइस, रियल टाइम से थोड़ा डिले बनेगा। एंड नीड कंफर्मेशन टूल्स, तो आप इसके साथ में इंडिकेटर जो यूज कीजिए। बेस्ट प्रैक्टिसेस फॉर ट्रेडर्स, use with other indicators for confirmation. First fact, focus on color consistency for trend strength. जब तक सेम कलर की चल रही है, सारी ग्रीन चल रही है तो अप ट्रेंड है, सारी रेड चल रही है तो डाउन ट्रेंड है। मॉनिटर शैडो अपीयरेंस फॉर ट्रेंड चेंजेस। कंबाइन विद सपोर्ट रेजिस्टेंस सपोर्ट लेवल, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के साथ कंबाइन कर सकते हैं। एंड यूज ऑन मल्टीपल फ्रेम्स, टाइम फ्रेम फॉर बेटर एक्यूरेसी। तो आप इसको 1 मिनट के चार्ट पे, 3 मिनट के चार्ट पे, 5 मिनट के चार्ट पे, डिफरेंट टाइम फ्रेम पे यूज करके बेटर एक्यूरेसी ले सकते हैं। ठीक है। तो फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं यहां से चार्ट के ऊपर। ठीक है। अभी तो हमने थ्योरेटिकल डिस्कस किया यहां से, अब हम यहां से आगे चल रहे हैं चार्ट के ऊपर और इसको और डिटेल में समझेंगे नेक्स्ट पार्ट में। ठीक है।